हाय फ्रेंड बर्तमान देखु बंडा घाटीर प्राकृतिक सौंदर्य ये हूँ गोटे प्राकृतिक झरणा जोटा कि आपण मैंने देखुवे यह रोड पर बही जाऊँ माळमाळ जंगल को तीक्षण घाटी ता संगे बही जाऊँगी झरणा बंडा घाटीर यही प्राकृतिक सौंदर्य को आउ भल भाव आपण मैंने देखा मोर चैनल को सब्सक्राइब करूँ एवं बेल आइकन को दबातु। धन्यवाद।